माय नेम इज राकेश कुमार सिंह एंड नाउ आई एम गोइंग टू बिगिन अ न्यू चैप्टर ऑफ क्लास 7 सिविक्स डेमोक्रेसी एंड इक्वलिटी. इन क्लास 6 यू हैड गेन लिटिल बिट आइडिया अबाउट डेमोक्रेसी. What is democracy and kinds of ruling way. In also in class 6 you had learned the various way of rulings and different way of ruling, how democracy is the best way of ruling than other ruling like monarchy, dictatorship, etc. Today class, I would like to explain the one of the major component of the democracy is equality. It may be said that the equality is the synonym of democracy. Equality is the essence of democracy. Means, without equality, there is no any concept of democracy. So, there are two or three are major component of democracy, and out of all these three or four components, the equality is the very vital. So, in this chapter, we discuss about the how equality is important and what happened done for this, what kind of government initiative taken for maintaining equality in our society, what is the opinion of our constitution on the equality, and we also discuss little bit about the world scenario. That is only inequality exists in India or also in other parts of the world. So we also discuss little bit about the inequality and equality in the case of India and also in the case of world. There are few points. One is the universal return franchise. What is meaning of this? It means that this is also an attempt to maintain equality in our society. You will learn in the next class or in the further classes. And also, you must learn about that how inequality persists in our society in the earlier times. How the richer section of society gain profit, gain privilege over the other community. But in the India, government of India, after when we got independence, government of India implemented universal adult franchise. Means all adult population which have completed 18 years, not in 18 years, but in the early, in the beginning times, that was fixed 21 years, 21. So, all population, adult population, which have completed 18 years, have right to cast their vote. No matter he or she belong to a particular caste, class, gender, religion, state, language. If the person is a citizen of India and he completed 18 years age, he or she has been given right to cast their vote. It means this is called universal adult franchise.
मतलब इंडिया में जो है संविधान ने यह बोला कि जिसका एज 18 साल हो गया, शुरुआत में ये 21 साल था, बाद में इसको 18 साल कर दिया गया, उसको वोट देने का अधिकार दे दिया गया बिना ये सोचे और समझे। उसमें ये नहीं किया गया कि व्यक्ति का कास्ट क्या है, वो किस धर्म का है, वो कौन सी भाषा बोलता है, वो धनी या गरीब है, इससे अलग हटते हुए इसको साइड करते हुए बस वो इंडिया का सिटीजन है। तो उसको अगर वो एज कंप्लीट कर लिया है, उसके अंदर सोचने समझने की शक्ति आ गई है, तो उसको वोट देने का अधिकार दे दिया गया। ये क्या था? ये प्रयास था अपने सोसाइटी में, अपने कंट्री में इक्वलिटी, समानता को बहाल करने के लिए, इंप्लीमेंट करने के लिए। तो इस एक्ट से जो है हमने ये काम कर दिया। इक्वलिटी एंड द इनइक्वलिटी। इक्वलिटी क्या है? समानता। इनइक्वलिटी क्या है? समानता नहीं है। आप देख सकते हैं हमारे इंडिया में अभी भी हमारे सोसाइटी का ऐसा बहुत बड़ा सेक्शन है जो अभी भी जो है वो अपने सब्सिस्टेंस के लिए लड़ रहा है, वो अपने जीवन यापन के लिए लड़ रहा है। अभी भी आप अक्सर भी सुनते होंगे कि कोई बच्चा जो है, कोई औरत जो है, वो भूख से मर गई। आप सुनते होंगे कि इंडिया का कोई पार्ट जो है वो अधिक डेवलप है, कोई पार्ट जो है वो इतना डेवलप नहीं है। आज मजदूरों का पलायन, जब से कोरोना के लेकर लॉकडाउन हुआ है, आप देख रहे होंगे कि इंडिया के कुछ पर्टिकुलर स्टेट से कितने अधिक संख्या में जो है मजदूर जो है वो बिहार की यूपी लौट रहे हैं। इसका मतलब क्या? इसका मतलब डेवलपमेंट में जो इनोक्यूलिटी हुआ, जो डेवलपमेंट जो है वो ज्यादा वही हुआ जहां से आज मजदूर आ रहे हैं। हम देखते हैं कैसे हमारे सोसाइटी में गर्ल्स और बॉय में डिस्क्रिमिनेशन होता है, कैसे हम भी देखते हैं कि लोग जो होते हैं वो कास्ट के आधार पर, वो जात के आधार पर, वो जेंडर के आधार पर जो है वो कैंडिडेट का सिलेक्शन करते हैं, चुनाव करते हैं, वो किसी नौकरी के लिए हो, जॉब के लिए हो, या किसी और पर्टिकुलर पर्पस के लिए। हमारे देश का जो है जो बहुत बड़ा जो दलित तबका है, ट्राइबल पॉपुलेशन जो है, अभी भी जो है उसके पास डेवलपमेंट इतना नहीं पहुंच पाया जितना उसके पास पहुंचना चाहिए। तो ये सब क्या है? ये सब इनइक्वलिटी है और ये हमारे लिए अभी भी ये बहुत बड़ा चैलेंज है हमारे लिए, हमारे देश के लिए। जो डॉक्टर भीमराव अम्बेडकर थे वो बोले थे कि माई आइडियल्स वुड बी ए सोसाइटी बेस्ड ऑन लिबर्टी, इक्वलिटी एंड फ्रेटर्निटी। उन्हें बोला था कि एक ऐसा समाज सोसाइटी हो जहां क्या होना चाहिए, लिबर्टी एंड लोग आजाद हो, उनको क्या करना है, क्या पढ़ना है, क्या नहीं करना है वो खुद उस पर डिसीजन ले सके, सरकार उसमें इंटरफेयर नहीं करे। उसी तरह से इक्वलिटी, समानता जो हम की बात कर रहे थे, और एक फ्रेटर्निटी मतलब क्या है, भाईचारा, सभी लोग अपने आप को इंडियन माने माने और एक दूसरे से वो सहयोग करें, कोऑपरेशन करें, इसको बोलते हैं हम, इसको बोलते हैं भाईचारा, यानी उनके बीच में एक दोस्ताना व्यवहार हो, उनके बीच में जो है एक भाईचारा वाला माहौल हो। ये हो गया हमारा सोच, थिंकिंग, फिलोसफी जो है वो हो गया भीमराव अम्बेडकर का। हम सब बात करेंगे कि जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो क्या करता है, जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन जो है उसका जो आर्टिकल 15 है, आर्टिकल 15 जो है वो क्या बोलता है, मेक प्रोविजन टू ट्रीट पीपल इक्वली एंड विथ डिग्निटी। जो कॉन्स्टिट्यूशन का जो आर्टिकल 15 है यह कहता है कि देश में जो गवर्नमेंट होगी या कोई होगा वो लोग को इक्वली ट्रीट करेगा, और ताकि वे अपने डिग्निटी से इज्जत के साथ जो है जी सके। सरकार जो है, स्टेट जो है, उनके बीच में अंतर नहीं करेगा, जिसकी जो क्षमता है उसके अनुसार जो है वो आगे बढ़े। और यही नहीं, अगर उनकी क्षमता में, अगर उनका डेवलपमेंट में कहीं अंतर है तो सरकार ये प्रयास करती है कैसे जो है हम उस अंतर को मेंटेन करें। हमारी बात करेंगे जैसे कि ये देखिए गवर्नमेंट की डिसीजन क्या रहा, मिड डे मील।